मेरा नाम शहज़ाद अनवर है। मैं मर्दान तख्तबाई से ताल्लुक़ रखता हूँ और मैं सऊदी अरब से होकर आया हूँ इधर। यूट्यूब पे मैंने वीडियोज़ देखी है, इंस्टीट्यूट को विज़िट किया था इधर। जब ने इधर एडमिशन लिया, मैंने ट्राइज़ क्लास ली। फिर मैंने प्रैक्टिकल शुरू किया। मैं बहुत सैटिस्फाइड हूँ, बहुत मुतमईन हूँ इधर से। मैं टिक वेल्डर हूँ, टिक वेल्डिंग कर रहा हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह 1 महीना हो गया कि मेरा रूट फास, हार्ड फास, पिलिंग और अल्हम्दुलिल्लाह कैपिंग अभी चल रही है और वो भी क्लियर होगा इंशाअल्लाह।